दोस्तों क्या हाल है? ठीक ठाक, उम्मीद करो सारे ठीक ठाक होंगे। गरारी चेक करो साढ़े को ठीक हो गया। 1 2 5 जी अच्छी ये गरारी पाई थी तकरीबन 2-3 दिन पहले। ठीक हो गया। तो साड़ी वीडियो वेखी भी होगी। ये गरारी बिल्कुल सही नहीं है। ठीक हो गया। ये गड्डी की आवाज़ बेतुकी बिल्कुल खराब आवाज़। ठीक हो गया। वीडियो बनाने का मकसद है भरावां का मसला शेयर किया जाए। तुम भी ये गरारी तो परहेज़ करो। सानू भी दोबारा होना चेक करो, खोलना पिया दोबारा खोल के फिट करके दोबारा जन्म गरारियाँ पाइयां। तो वीडियो बनाने का मकसद है इस गरारी थोड़ा परहेज़ करो। ये गरारियाँ बिल्कुल सही नहीं है। इन्होंने क्लेम आ रहा है आवाज़ नहीं छड्डियां। आवाज़ किस तरह से आवाज़ ये ऐसी जी गूं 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 की आवाज़। ठीक हो गया जी। तो मेरे भरा जिन्हें भी मैकेनिक ने उन्होंने वास्ते अर्ज़ी रिक्वेस्ट है इस गरारी तो थोड़ा परहेज़ करो। बाकी जज़ाकल्लाह शुक्रिया, लव यू हो गया।